तो गाइस हम यहाँ आए हैं पहाड़ों के बीच में। ये देश का और यहाँ आने का सबसे बेस्ट टाइम इवनिंग है यार। शाम को एकदम स्वर्ग लगता है यहाँ शाम को आने में। गाइस पता नहीं ऊपर तो कुछ तो है जो मुझे नहीं मिल रहा। कुछ नहीं था यार, वो लड़की बैठी थी उधर अपने यहाँ से के साथ। खत्म, बाय बाय टाटा गुड बाय गया।